बिजली फ्रिज भी है, बिजली हीटर भी है जी। ऐसे मूली भी जो है तकसीर में बेशक ठंडी है, परंतु इसके तरीके लेने के अलग अलग हैं। ये हीटर का भी काम करती है और फ्रिज का भी काम करती है। जी। खांसी वाले को मूली खाने को नहीं देते, उसका घन तत्व देते हैं। घन तत्व बहुत गर्म होता है। जी। मूली का घन तत्व, यदि बच्चा आपका 10 साल से 5 साल के बीच का है तो जितना काली सरसों का दाना होता इतना घन तत्व दिया जाता शहद के अंदर। खांसी भी खत्म, और यदि उसको सांस का रोग है तो वो भी खत्म। जी। और जो 10 साल से लेके 15 साल के अंदर का है उसको बाजरे के दाने के बराबर, और जो 20 साल से ऊपर और 50 साल के अंदर है उसको चने के दाने के आधे हिस्से के बराबर, और जो 50 साल से ऊपर है फिर चाहे ऊपर कितना भी हो उसको जितना काले चने का दाना साबित होता उतना। ये खांसी, नजला, जुखाम, टीबी सब चीज़ों को ऐसे समाप्त करती है जैसे जलती अग्नि में पतंगा नष्ट होता है। अब मूली कच्ची नहीं खानी जिसको खांसी जुखाम है। जी। मूली को काट करके किसी तंग मुंह वाले बर्तन में डाल के उसमें हल्दी, काली मिर्च ये मिला करके उसको उबालिए, जी। ढक्कन दे के भाप में धीमी आंच पे, और जब उसको खाना तो उसमें थोड़ा सा नींबू का रस डाल दें। आप चाहे इसको रोटी के साथ खाएं चाहे ऐसे खाएं, फिर 2 घंटे तक आपने पानी नहीं पीना, और 2 घंटे बाद भी पानी पीना हल्का गर्म पीना, उसमें भी नींबू का रस, काला नमक, काली मिर्च डाल के पीना। तो आपकी खांसी, नजला, जुखाम सब कुछ खत्म, यहाँ तक कि टीबी को भी जड़ से खत्म करती है। लेने के तरीके जी। हम जिस तरीके में इसको लेना चाहें उसमें ले सकते हैं। घन तत्व आप दिन में भी ले सकते हैं, रात को भी ले सकते हैं, उसकी तकसीर गर्म है। कच्ची मूली की तकसीर ठंडी है, ये समझो फ्रीज है। कच्ची मूली आप सुबह सूर्य उदय होने से पहले भी खा सकते हैं, परंतु शाम को 4 बजे के बाद नहीं खानी। यदि 4 बजे बाद खाते हैं तो सारी रात आप आधे आधे घंटे बाद पेशाब के लिए भागते रहेंगे, और 4 बजे से पहले पहले खाते हैं तो आपको रात को जब सो गए तो सुबह जब जाग खुलेगी तभी पेशाब आएगा। ये भी इसके अंदर का गुण है। अब मूली को कभी भी छौंक लगा के सब्जी नहीं बनानी, सिर्फ उबाली जाती है, वो भी भाप में धीमी आंच पे। इसमें हल्दी मिलाई जाती है और नमक इसमें बिल्कुल नहीं मिलाया जाता, और जिस टाइम आपने खानी है उस टाइम आप थोड़ा नींबू का रस इसमें मिला सकते हैं, और ऐसे टेस्ट के लिए तो नमक डाल लेते हैं, परंतु उसमें इसके गुणों में कमी आ जाती है। इस बात का ध्यान रखना। और मूली के पत्तों की जब भी आप सब्जी बनाएं तो इसमें सिर्फ हल्दी डाली जाती है, काली मिर्च डाली जाती है, नमक उसमें नहीं डाला जाता। खाते समय उसमें यदि आपके पास गाय का घी है तो पिघला करके उसका 1 चम्मच डाल सकते हैं आप 1 कटोरी सब्जी के अंदर, वो आपको लाभ ही देगा, नुकसान कभी नहीं देगा। जब मूली के पत्तों को
उबाल के लेते हैं तो इसकी तकसीर जो है तर गर्म होती है, ना गर्म रही ना ठंडी रही। घन तत्व बना के लेते हैं तो गर्म हो जाती है। और इसका अचार बना के लेते हैं तो ये तर गर्म हो जाता है, क्योंकि अचार में नमक भी पड़ता है, मसाले भी पड़ते हैं और तेल भी पड़ता है। तो इसकी तकसीर जो तर गर्म हो जाती है। और आप कच्ची मूली खाएं, सलाद के रूप में लें, पत्ता जरूर खाना। अचार में पत्ते की ज़रूरत नहीं है, अचार में जो मसाले पड़े वो इसको पचा देते हैं। घन तत्व में सिर्फ शहद के साथ लिया जाता है, इसको ऐसे नहीं लिया जाता। और घन तत्व बना के जब भी आप रखेंगे तो शीशे के बर्तन में रखना, प्लास्टिक में रखना, बस इतना ध्यान रखना।